स्वागत है दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल टॉक अबाउट मेडिसिन में। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब मेरे चैनल, जिससे कि आपको मैं बताता रहूँ मेडिसिन अपडेट्स। सो बढ़ता हूँ वीडियो की ओर। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ हमदर्द कंपनी द्वारा बनाए गए शरबत तूत्सिया के बारे में। नाम लोगों ने सुना होगा, काफ़ी लोगों ने, क्योंकि मार्केट में ये कम ही बिकता है, सो इसलिए। बढ़ता हूँ वीडियो की ओर, इसका यूज़ की ओर। इस शरबत को आप खांसी, जुकाम, चेस्ट कंजेशन, गले में दर्द, इन्फ्लेमेशन, इन सभी बीमारियों में बहुत अच्छा काम करता है। और साथ ही साथ इसका यूज़ डायरिया डिसेंट्री में भी किया जाता है। ये शरबत हार्ट और ब्रेन टॉनिक के लिए भी अच्छा माना जाता है, और पेट की बीमारी जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है। और अगर मैं इसके पैक साइज़ की बात करूँ, यह सिरप आपको 200 ml से लेकर 400 ml के पैक में अवेलेबल है। आप अपने नियर बाई केमिस्ट या हमारी फार्मेसी से आप ले सकते हैं। अगर मैं इसके MRP की बात करूँ, MRP इसका 200 ml का 70 रुपीज़ है। MRP कम ज़्यादा हो सकता है आपके एरिया के अकॉर्डिंग। अगर मैं इसके इस्तेमाल की बात करूँ, इस सिरप को आप सुबह शाम हल्के गुनगुने पानी के साथ 25 ml सुबह शाम ले सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको यह वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड शेयर माई वीडियो टू एवरीवन। थैंक यू।